हमारा ब्रीज पाइप का क्या मकसद होता है लगाने का, ये हमारा पिस्टन है, ये जब हमारा पीछे जाता है तो अपने साथ एयर निकालता है, ठीक है। तो ये एयर ब्रीज पाइप के थ्रू आउट होती है, और अगर हमारा पिस्टन वापस आता है तो ये ब्रीज पाइप के थ्रू एयर खींचता है और दोबारा वापस हमारा पिस्टन आता है। तो ब्रीज पाइप लगाने का मकसद ये था कि पिस्टन पीछे जाए तो इसकी एयर आउट हो जाए, ठीक है। अब अगर ब्रीज पाइप हमारा बंद हो तो जब पिस्टन हमारा पीछे जाएगा तो पीछे जाके यहाँ पर प्रेशर बनाएगा और प्रेशर से जो है ना हमारी सीलें फट जाएंगी, ठीक है। तो जब भी आप अपनी बाइक की ट्यूनिंग करें तो ये ब्रीज पाइप लाजमी चेक करें। बाकी इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।